बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। खुश्क और गर्म मौसम के सिलसिले गुजर चुके, तैयार हो जाएं बारिशों के लिए, क्योंकि बारिशों के लगातार सिलसिले मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होने को तैयार। पहला सिलसिला 7 से 9 अक्टूबर के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों और बालाई पंजाब में भी कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का सबब बनेगा, जबकि 14-15 अक्टूबर से 19-20 अक्टूबर के दौरान लगातार मगरबी हवाओं के ताकतवर सिलसिले मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में गरज चमक के साथ तूफानी से मूसलाधार बारिशों का सबब बनेंगे। बाज़ इलाकों में बारिश की मिकदार 80 से 100 मिलीमीटर तक भी हो सकती है। इस दौरान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर इलाकों में गरज चमक के साथ तूफानी बारिशें मुतवक्के। मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पटोहार समेत फैसलाबाद, गुजरांवाला, लाहौर, सरगोदा, मियांवाली, मुल्तान, बहावलपुर, साहिवाल समेत पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में हल्की से मूसलाधार बारिश और बाज़ इलाकों में यालाबारी का इम्कान। दीर, चित्राल, सवात, मर्दान, चारसदा, डेरा इस्माइल खान समेत खैबर पख्तूनख्वा, ज़ोब, बारखान, शिरानी, मूसा खेल समेत सूबा बलूचिस्तान के शुमाल मशरक़ी के इलाकों में भी बारिश मुतवक्के। याद रहे कि इस दौरान मुल्क के बालाई इलाकों में बर्फ़बारी और लगातार बारिशों और यालाबारी की वजह से मुल्क के बेशतर इलाकों में दर्जा हारारत मामूल से काफ़ी ज़्यादा कम रिकॉर्ड होंगे। हाज़िर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।